और फ्रेंड्स आज के इस यूनिट में दो किस्म की हमें कंप्लेन जो है वो मसूल हुई हैं, जबकि आज जब हम जिसको रिपेयर करने के लिए आए हैं तो इसका इंडोर जो है वो बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं ले रहा है। जबकि कुछ दिन पहले जो है ऑनर ने हमें कंप्लेन की थी कि जो आउटडोर यूनिट है वो अनयूजुअल सी साउंड दे रहा है, आवाज़ दे रहा है, जिसकी वजह से आप अगर इस तरफ आएँ या आप गुज़र हो तो प्लीज़ हमारा ये यूनिट ज़रूर चेक कर लें। लेकिन हमें टाइम नहीं मिल सका था, तो इसी दौरान ये यूनिट जो है वो मुकम्मल तौर पर स्टॉप हो चुका है। तो आज देखें ओ जनरल का इस यूनिट को हम चेक करने के लिए आए हैं और ये बिल्कुल बंद हो चुका है और इसके अभी हम प्रॉपरली हम स्टेप बाय स्टेप जो है वो तमाम चेकिंग करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि आपने स्टार्ट कहाँ से लेना है। और इलेक्ट्रिक या इलेक्ट्रिक बॉक्स को चेक करने से पहले सबसे पहला जो काम होता है वो जब इंडोर यूनिट बिल्कुल काम ना करे तो उसका जो रिमोट है उसको चेक करना होता है। तो देखें मेरे पास भी इधर ये यूनिवर्सल रिमोट है, तो मैं आपको मुकम्मल तफसील से बताता हूँ कि ये आपने कैसे चेक करना है। तो देखें नॉर्मली तो मैं स्विच दबा रहा हूँ, ऑन ऑफ कर रहा हूँ, लेकिन कोई भी जो है वो जुम्बिश या किसी किस्म की ऑन ऑफ यूनिट नहीं कर रहा है। अब सबसे पहले स्टेप में आपने रिमोट को चेक करना है कि आया रिमोट हमारा ठीक है कि ख़राब है। अब यहाँ पे किसी भी रिमोट को चेक करने का तरीक़ेकार क्या है कि सबसे पहले तो इसके डिस्प्ले को देखा जाता है कि क्या डिस्प्ले वाकई प्रॉपरली तौर पे जो है वो काम कर रहा है। अक्सर जो होता है अगर इसके बैटरीज वीक हों तो डिस्प्ले भी अच्छे से जो है वो ऑन नहीं हो रहा होता और इसके जो ये नंबर हैं वो बिल्कुल कम हो जाते हैं, डिम हो जाते हैं, इनके वो अच्छे से नज़र नहीं आते। फिर दूसरी निशानी ये है कि आप क्या करेंगे कि इसके बैग को खोलें जहाँ पे बैटरी लगी हुई है और बैटरीज को देख लें कि क्या बहुत ज़्यादा पुरानी तो नहीं हो चुकी, या इनको निकाल लें तो किसी वजह से यहाँ पे जंग वगैरह तो नहीं लग गया हुआ। अक्सर क्या होता है कि जब बैटरीज बहुत ज़्यादा अरसा तक इसके अंदर पड़ी रहती हैं रिमोट के अंदर तो यहाँ पे जंग वगैरह लग जाता है, तो वो भी एक अच्छी चीज़ नहीं होती। तो अगर ऐसी पोजीशन है तो फिर उसको साफ़ कर लें और साफ़ करके तो नई बैटरीज जो हैं वो इसमें डाल दें। जब आपने बैटरीज को चेंज कर दिया और दोबारा आप जब देखेंगे तो इसका डिस्प्ले जो है वो अच्छे से ऑन हो जाएगा। और अगर अच्छे से ऑन हो रहा है और उसके बावजूद भी जो है वो रिमोट काम नहीं कर रहा है तो नेक्स्ट स्टेप जो है वो आपने इसके IR सेंसर को देखना होगा। तो अक्सर आप देख सकते हैं कि ये सेंसर ऐसे लगा होता है और बहुत से सब रिमोट पे ये इसी तरह से पोजीशन होती है, बाज़ की इस तरफ ही हो सकती है, थोड़ी सी इनकी चेंज हो सकती है, लेकिन ये IR सेंसर ज़रूर होता है। और बाज़ पे जो है ब्लैक कलर का कवर भी लगा होता है तो उसमें भी नज़र आ जाता है। अब क्या करना होगा, जब आपने रिमोट है तो इसको आपने क्या करना है कि कोई भी एक बटन ले लें और फिर इसको आप प्रेस करें। तो देखें जब मैं इसको प्रेस करता हूं तो ये जो है IR सेंसर जो है वो थोड़ी देर के लिए ऑन होता है और देखें बंद हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि इसका IR सेंसर जो है वो काम कर रहा है। अगर ये बटन प्रेस करने पे जो है वो IR सेंसर काम नहीं करता है तो इसका मतलब ये है कि आपका रिमोट जो है वो ख़राब हो चुका है और अभी इसके रिप्लेस करने की टाइम आ चुका है जी। और इस IR सेंसर को चेक करने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ आपके पास कोई भी एक जो कैमरे वाला मोबाइल होगा तो आप उसके ज़रिए से चेक कर सकते हैं। आप नॉर्मली आंखों के ज़रिए से इसको नहीं दे सकते। सिर्फ़ और सिर्फ जैसे मैं अभी आपको अब कैमरे में नज़र आ रहा है तो इसी तरह से आप कैमरे के अंदर ये चीज़ देख सकते हैं, अदरवाइज़ आपको नज़र नहीं आएगी। जब आपने रिमोट को चेक कर लिया तो फिर बारी आ जाती है जी इंडोर को चेक करने की। और इंडोर में सबसे पहले हम चेक करेंगे कि क्या इंडोर में इलेक्ट्रिक आ रही है कि नहीं आ रही। तो इसके लिए देखें हम टेस्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप मल्टीमीटर या टेस्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस वक्त आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक जो है वो तीनों पॉइंट्स पे आ रही है। तो मैं बारी बारी आपको तीनों पॉइंट्स दिखा देता हूँ कि इनमें क्या मसला आ रहा है जी। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहले नंबर पर भी टेस्टर जो है वो जल रहा है और दूसरे नंबर पे जब हमने इसको चेक किया तो फिर भी टेस्टर जल रहा है और तीसरे नंबर पर भी देखें ये टेस्टर जो है वो काम किए जा रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि तमाम पॉइंट्स पे टेस्टर का जलना किसी शॉर्ट सर्किट की पेशन गोई है। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में हम आ गए हैं जी आउटडोर के पास। और ये यूनिट जो है इसकी इलेक्ट्रिक जो है पहले आउटडोर को आती है, फिर उसके बाद ये इंडोर को जाती है, इसलिए यहाँ से हमें प्रॉपरली अंदाज़ा होगा कि इसके अंदर क्या फॉल्ट है। तो चलिए आपको बताते हैं। और अभी इस वक्त आप देख सकते हैं कि यूनिट में मैंने फिर से एक दफ़ा टेस्टर का इस्तेमाल कर रहा हूं और आप देख सकते हैं कि मैं 1 बाय 1 यहाँ पे पॉइंट्स को चेक करूंगा। अब यहाँ पे यूनिट के पॉइंट्स को टेस्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ी सी इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दूं कि यहाँ पे देखें L और N की 2 वायर्स हैं जबकि 1 2 3 की 3 वायर्स हैं। तो यहाँ पे जो L N है ये जी मेन इलेक्ट्रिक जो है वो पहले आउटडोर को आ रही है, फिर 1 2 3 जो की सूरत में ये इंडोर को जा रही है, जैसे कि पहले हमने इंडोर में चेक किया। अब इन वायर्स में से जो 1 नंबर वायर है वो लाइन की
वायर है जो कि इंडोर को जा रही है, और 2 नंबर जो वो है वो न्यूट्रल की वायर है, और 3 नंबर जो है वो सिग्नल या कम्युनिकेशन की वायर है। तो अब इनको हम प्रॉपरली टेस्ट कर लेते हैं, टेस्टर के साथ भी और मल्टीमीटर के साथ भी, कि यहाँ पे क्या सिचुएशन बन रही है। अब यहाँ पे जब हमने आउटडोर में चेक किया तो उसका जो 1 नंबर जो पॉइंट था उसमें भी देखिए टेस्टर जो है वो जल रहा है। इसके बाद जो सेकंड नंबर जो है उसमें भी हमने चेक किया तो यहाँ पर भी हमारा टेस्टर जो है वो जल रहा है। इसके बाद हमने 3 नंबर को चेक किया तो यहाँ पर भी यही पोजीशन आ रही है। तो इसका क्या मतलब हुआ? इसके बाद जब हमने इसको लाइन पे चेक किया तो लाइन वाली जो पॉइंट है वो तो बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। तो यहाँ पे अगर आप पहले से तजर्बा रखते हैं तो आपको समझ आ गई होगी, और अगर नहीं तो मैं आपको बता देता हूँ आगे चल के। इसके बाद हम चेक कर लेते हैं जी न्यूट्रल वाला पॉइंट, और जब हमने इसके न्यूट्रल पे रखा तो देखें न्यूट्रल पे जो है वो जो टेस्टर है वो जल रहा है। तो अब यहाँ पे इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये हुआ, अगर आप जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं जानते तो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये जी इसकी यहाँ पे इलेक्ट्रिक की पोलैरिटी जो है वो गलत लगी हुई है, यानी कि न्यूट्रल पे लाइन लगी हुई है और लाइन के ऊपर न्यूट्रल लगी हुई है। तो अब हम इनको दुरुस्त कर लेंगे, उसके बाद जो है वो नेक्स्ट स्टेप में फिर चेक करेंगे कि क्या अभी यहाँ पे प्रॉब्लम और चल रही है। अब यहाँ पे हमने जो इलेक्ट्रिक की वायर्स हैं उनको चेंज एक्सचेंज कर दिया, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लाइन पे जो है वो इस वक्त हमारा टेस्टर जो है वो जल रहा है। और इसके बाद अगर हम इसके न्यूट्रल पे लगाते हैं तो न्यूट्रल पे आप देख सकते हैं कि किसी किस्म की कोई इलेक्ट्रिक नहीं आ रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी इलेक्ट्रिक की पोलैरिटी और इलेक्ट्रिक वायर जो है वो ठीक हो चुकी हैं। इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रिक पोलैरिटी ठीक होने के बाद हम दोबारा से जो है 1 2 3 पर भी चेक करेंगे कि यहाँ पे क्या पोजीशन आ रही है। और जब हमने 3 नंबर पे रखा टेस्टर तो यहाँ पे देखें टेस्टर जो है वो हमारा नहीं चल रहा है। तो एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप टेस्टर के ज़रिए भी कम्युनिकेशन जो सिस्टम है उसको डिटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि 3 नंबर जो है वहाँ पे कम्युनिकेशन वायर है। तो ओ जर्नल में चूँकि 10 वोल्ट से लेकर 150 वोल्ट तक का कम्युनिकेशन सिस्टम यूज़ किया जाता है, तो इसलिए यहाँ पे जब हम टेस्टर रखेंगे तो टेस्टर को जलना चाहिए, लेकिन इनके ब्लिंक करना चाहिए, बुझना चाहिए, जलना चाहिए। तो इससे हमें पता चल जाता है कि कम्युनिकेशन जो है वो कुछ ना कुछ हो रही है। लेकिन इसमें देखें टेस्टर बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। तो इसके बाद हम अगले पॉइंट को चेक कर लेते हैं। इसके बाद जब हमने नेक्स्ट 2 नंबर पे रखा तो 2 नंबर पे देखें बिल्कुल भी टेस्टर जो है वो नहीं जल रहा है। तो ये न्यूट्रल पॉइंट है, तो यहाँ पे बिल्कुल नहीं जलना चाहिए। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे ये सही है। और जब हमने 1 नंबर पॉइंट पे लगाया तो देखें यहाँ पे हमारा टेस्टर जो है वो बिल्कुल भी नहीं जल रहा है। तो जब यहाँ पे 1 नंबर पे नहीं जलेगा तो किसी हद तक हम फॉल्ट तक पहुँच जाते हैं, समझ लग जाती है। तो आगे चल के मैं आपको ये क्लियर करता हूँ कि कैसे। लेकिन मैं यहाँ पे ये आपको बता दूँ कि जो 1 नंबर है ये लाइन पोजीशन है। लाइन का मतलब है कि यहाँ पे फेज़ आ रहा होता है। फेज़ का मतलब है कि जब हम टेस्टर यहाँ पे लगाएंगे तो हमारा टेस्टर जलना चाहिए, लेकिन नहीं जला। अब यहाँ पे एक बात तो ये हो गई। अब दूसरी बात मैं आपको ये बताता हूँ कि ये पहले तमाम पॉइंट्स पे जो वो था टेस्टर जो था वो जल रहा था, लेकिन अब यहाँ पे कुछ पॉइंट पे जल रहा है, कुछ पे नहीं जल रहा है। तो इसकी क्या वजह है? अगर तो आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता तो उनको मैं ये इन्फॉर्मेशन देता जाता हूँ कि जब भी आप गलत पोलैरिटी यूज़ करते हैं, लाइन की जगह न्यूट्रल लगा देते हैं और न्यूट्रल पे आप फेज़ या लाइन लगा देते हैं, तो फिर इस तरह से क्या होता है कि तमाम पॉइंट्स पे इलेक्ट्रिक आएगी। और उसकी वजह क्या है कि क्योंकि जो न्यूट्रल होता है वो एक कॉमन पॉइंट होता है, वो तमाम सर्किट्स और तमाम चीज़ों में घूम रहा होता है और वहाँ पे ये वायर जा रही होती है। उसके ज़रिए से क्या होता है कि जब हम इस पर फेज़ की वायर लगा देते हैं तो तमाम पॉइंट्स पे, तमाम सर्किट में आपको ये टेस्टर जलता हुआ नज़र आएगा। अब यहाँ से आप 2 चीज़ों को नोट कर सकते हैं। एक चीज़ ये है कि अगर तो कोई शॉर्ट सर्किट होगा तो फिर भी इस तरह हो सकता है, और अगर पोलैरिटी आपने गलत लगाई है जैसा कि इस केस में था तो ऐसा ही पोजीशन नज़र आएगी आपको। अब यहाँ पे फॉल्ट को मज़ीद क्लियर करने के लिए हम मल्टीमीटर का इस्तेमाल करेंगे और देखेंगे कि यहाँ पे वोल्टेज वगैरह सही आ रहे हैं कि नहीं। तो देखें यहाँ पे 217 वोल्ट इस वक्त लाइन और न्यूट्रल पे आ रहे हैं। तो ये हमने चेक कर लिया, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे इलेक्ट्रिक बिल्कुल ठीक आ रही है। इसके बाद हम अब क्या करते हैं कि हम चेक कर लेते हैं जी जो 1 और न्यूट्रल के साथ कि यहाँ पर वोल्टेज हमारे आ रहे हैं कि नहीं आ रहे, क्योंकि यहाँ पे टेस्टर नहीं जल रहा था। तो इस वजह से देखें यहाँ पे किसी किस्म के वोल्टेज सही नहीं आ रहे हैं। अब यहाँ पे क्या है कि चूंकि इंडोर को इलेक्ट्रिक नहीं जा रही है, इस वजह से हम क्या करेंगे कि यहाँ पे
आउटडोर के अंदर 2 फ्यूज़ लगे होते हैं, तो वो दोनों चेक करेंगे कि क्या उनमें से कोई एक या दोनों फ्यूज़ तो बर्न नहीं हुए हैं। तो ज़्यादातर चांस होता है कि चूँकि यहाँ पे 2 फ्यूज़ लगे हैं, एक 20 एम्प्स का है, ये बड़ा वाला जो है 20 एम्प्स का है, और ये जो छोटा वाला है ये 3.5 एम्प्स का होता है। और ज़्यादातर चांसेस जो हैं वो इसी छोटे के होंगे क्योंकि इंडोर नहीं चल रहा है। तो अब इसको हम बाहर निकाल लेते हैं और चेक करते हैं कि क्या वाकई ये ख़राब हो चुका है कि नहीं। तो जब हम इसको जूम करके देखते हैं तो ये कैसा नज़र आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जब हमने जूम किया और देखें जी नज़दीक करने से ये जी ब्रस्ट हो चुका है और आपस में तारें जो है वो अलग हो चुकी हैं। अब यहाँ पे हमारे पास जी नया फ्यूज़ मौजूद नहीं था 3.5 एम्प्स का, तो हमने क्या किया कि टेम्परेली जो है इसको टेस्ट करने के लिए यूनिट को वायर का इस्तेमाल किया और उसके ऊपर लगा दिए। और देखें जी अब 217 वोल्ट जो है वो आ रहे हैं और इनडोर में सप्लाई बिल्कुल सही जा रही है। और मैंने अभी पूछा है अंदर, तो आवाज़ दे के पूछा है कि क्या सिचुएशन है, तो उन्होंने कहा है कि इनडोर जो है वो ऑन हो चुका है और यहाँ पर अब काम स्टार्ट कर दिया है। और जबकि मैंने यहाँ पर खड़े होते हुए देखा कि आउटडोर ने भी स्विचिंग की और स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे देखें मैं इस कमरे में वापस आ चुका हूँ और इंडोर यूनिट को मैंने देखे स्टार्ट देख रहा हूँ और ऑपरेशन लाइट जो है इसकी जल रही है। इसका मतलब है कि यूनिट काम कर रहा है और आउटडोर भी स्टार्ट हो चुका है। लेकिन स्टार्ट होने के कुछ देर बाद ही बाहर से आवाज़ आना शुरू हो गई है। तो चले चलते हैं बाहर की तरफ और देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है कि कंप्रेसर इतनी ज़्यादा आवाज़ क्यों कर रहा है जी। अब यहाँ पे थोड़ा सा कमरा जो था दूसरी साइड पे था और ये बैक साइड है, तो यहाँ तक पहुँचने में थोड़ा मुझे टाइम लगा है। तो उतनी देर में कंप्रेसर जो है वो बंद हो चुका है और देखें जी इसका जो आउटडोर फैन मोटर है वो भी बंद हो रहा है, बल्कि बंद हो गया है। और इसमें बहुत ज़्यादा पहले तेज़ आवाज़ की और फिर अचानक से ये बंद हो चुका है। अब यहाँ पे इसका मतलब यह है कि यूनिट के अंदर और फॉल्ट भी मौजूद है। तो चलें अब उस फॉल्ट को भी ट्रेस करते हैं और देखते हैं कि क्या वजह है कि ये मसला यहाँ पे आया है। अब यहाँ पे कंप्रेसर की आवाज़ कुछ इस तरह थी कि जैसे कोई लूज़ कनेक्शन हो। तो इसके लिए हमने ऑनर से थोड़ी सी इन्वेस्टिगेशन की, तो उन्होंने हमें बताया कि इस वायर को मैंने चेंज किया था। तो देखें उन्होंने जगह जगह पे यहाँ पे ज्वाइंट डाले हैं। तो ये देखें ये एक ज्वाइंट है और ये देखें वायर को हम काट रहे हैं यहाँ से, और इसके बाद एक नीचे ज्वाइंट है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मुझे ऐसा लग रहा था जैसे इसमें कोई जो है लूज़ कनेक्शन है। तो इस वजह से अब इन वायर्स को जो है वो पहले हम सही करेंगे ताकि जो कनेक्शन हैं वो प्रॉपर हो जाएँ। उसके बाद दोबारा यूनिट को चेक करेंगे और देखते हैं कि क्या ये सही होता है कि नहीं होता है। अब यहाँ पे हम इन जॉइंट्स को खोल लेते हैं और तमाम जो कनेक्शंस हैं वो प्रॉपर कर लेंगे और इनमें से जो एक अंदर वायर है वो हम निकाल देंगे ताकि एक ही जॉइंट रह जाए, दूसरा जॉइंट यहाँ से निकल जाए। अब यहाँ पे जो वायर के जॉइंट्स हैं उनको प्रॉपर और टाइट कर दिया गया है और अब यहाँ पे इनको टेपिंग कर देंगे। टेपिंग के बाद जो है वो हम इंडोर में चलते हैं और यहाँ पे देखें हम चेक करेंगे इसके स्विच को और इसके प्लग को कि यहाँ पे किसी किस्म का लूज़ कनेक्शन तो मौजूद नहीं है। तो अगर यहाँ पे भी लूज़ कनेक्शन मौजूद होगा तो उसको भी हम ठीक करेंगे ताकि जो साउंड जो प्रॉब्लम आ रही थी वो भी ख़त्म की जा सके। अब यहाँ पे जी बारी है जी इसके प्लग को चेक करने की कि अगर यहाँ पे प्लग में भी कोई लूज़ कनेक्शन होगा तो फिर भी ऐसा ही कोई इशू आ सकता है। तो देखें यहाँ पे इसको देखा, ये भी प्रॉपर है जी, हर चीज़ अपनी जगह बिल्कुल ठीक है, कोई ऐसा इशू मौजूद नहीं है। अब यहाँ पे हम आ गए हैं जी इसके डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड के पास और ये जो लास्ट वाला है ब्रेकर ये इसका जी इसी AC के लिए लगाया गया है। और यहाँ पे सिचुएशन कुछ बैड है क्योंकि जो ऑनर हैं वो मुझे कह रहे हैं कि मैं इसको ठीक करवा लूँगा, आप सिर्फ AC की आवाज़ जो है वो ख़त्म कर दें। तो इस वक्त मैं इनको तमाम जो है वो पॉइंट्स बता रहा हूँ क्योंकि इन्होंने 729 की जो वायर है उसके ऊपर पूरे घर का लोड जो है वो डाला हुआ है, तो जो कि गलत बात है। तो मैंने इनसे कहा है कि इसको आप कम से कम 744 यानी कि 744 की जो वायर्स हैं वो लगवाएं ताकि जो है वो लोड जो है वो बर्दाश्त कर सकें। तो उन्होंने ये बात एक्सेप्ट कर ली है और वो कह रहे हैं कि मैं इसको ठीक करवा लूँगा। इलेक्ट्रिक वायर्स की तमाम पोजीशन जो है वो हमने करेक्ट कर दी है और ये देखें जी वायर्स को हमने प्रॉपर्ली कनेक्शन कर दिया और इसमें से एक जॉइंट जो है वो हमने निकाल दिया, एलिमिनेट कर दिया है। अब यहाँ पे ये तमाम कनेक्शन देखें प्रॉपर हो चुके हैं। इसके बाद हम अब इसको टेस्ट करते हैं और टेस्ट करने के बाद देखते हैं कि क्या इसमें से आवाज़ ख़त्म होती है कि नहीं होती और वो जो रुक रुक के चल रहा था कंप्रेसर क्या वो ठीक हुआ कि नहीं हुआ। तो चलें इसे दोबारा टेस्ट करते हैं और आपको फिर प्रोग्रेस की रिपोर्ट देते हैं। अब यहाँ पे हम इसके जी आउटडोर यूनिट की करेंगे जी सर्विस, धो देंगे इसको क्योंकि इसका आउटडोर बहुत ज़्यादा गंदा है क्योंकि सारे कनेक्शन मैंने चेक किए वो ठीक थे, उनमें कोई मसला नहीं था। अब यहाँ पे फ़र्क किस चीज़ में निकला है जी जिसकी वजह से आवाज़ आ रही थी।
तो इसका जी आउटडोर कंडेंसर जो है वो बहुत ज़्यादा गंदा है और बिल्कुल ब्लॉक है, इसमें एयर सर्कुलेशन बिल्कुल नहीं हो रही, और जिसकी वजह से ये जो कंप्रेसर है थोड़ी देर चलता है और चलने के बाद वो हीटअप हो जाता है, क्योंकि वो पूरे ज़ोर के साथ 7 एम्पीयर पे चला जाता है, 8 एम्पीयर पे, और उसके बाद वो हीटअप होना शुरू हो जाता है और सिर्फ 4 से 5 मिनट के अंदर अंदर हीटअप होके बंद हो जाता है, और इसकी वजह से उसकी साउंड भी जो है वो चेंज हो जाती है। और ये देखें, जब हम इसको धोना स्टार्ट किया तो ये बहुत ज़्यादा गंदा था, ये बिल्कुल इसके जो चोक हो चुके हैं, ब्लॉक है इसके कंडेंसर। तो यहाँ पे इसको हमने धो दिया है, और धोने के बाद जो है ये अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी फिर रही और इसने अपना साउंड तब्दील किया कि नहीं किया। और ये देखें जी, अब जो इसका आउटडोर है वो स्टार्ट हुआ, स्टार्ट होने के बाद इसने अपनी स्पीड पकड़ना शुरू की। तो अब हम आपको दिखाएंगे कि ये कैसे यानी कि अपना काम इसने शुरू किया है, और इसके ऊपर हम लगा लेते हैं जी अभी एम्पेयर मीटर, और एम्पेयर मीटर से आपको ज़्यादा पता चलेगा कि यहाँ पे क्या प्रोग्रेस चल रही है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यूनिट ने स्पीड पकड़ना शुरू कर दी है, और ये सबसे पहले 2 एम्पेयर ले रहा है। 2 एम्पेयर के बाद ये देखें इसकी स्पीड मज़ीद बढ़ना शुरू कर दिया है इसने, और ये 2.8, 2.7, 2.9, 3 एम्पेयर, और मैक्सिमम मेरे ख्याल में ये सेकंड स्टेप में जो है वो 3.7 या 5 पे जाके रुक जाता है, और तकरीबन चंद मिनट या 1 मिनट के बाद जो है वो ये दोबारा से स्पीड पकड़ता है। और ये देखें जी, अब इसने फाइनल स्पीड पकड़ना शुरू कर दी है, और ये 4.5 से लेके तो ये 7 एम्पेयर तक ये जो है वो अपना स्पीड पकड़ेगा, और 7 एम्पेयर पे या 7.4 यहाँ तक जाएगा, और यहाँ पे जाके रुक जाएगा। इसके बाद फिर हम इसकी परफॉर्मेंस चेक करते हैं और आपको दिखाते हैं कुछ देर चलाने के बाद कि क्या दोबारा इसमें साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा। तो चलिए मैं आपको थोड़ी देर वेट करने के बाद फिर मैं आपको इसकी प्रोग्रेस बताता हूँ। और आप देखें जी, यूनिट को चलते हुए जी 15 मिनट हो गए हैं, और ये 7.4 पे एम्पेयर्स पे आके रुक गया हुआ है, और बेहतरीन परफॉर्मेंस इस वक्त यूनिट दे रहा है, और इसमें ऐसा कोई भी इशू साउंड का ना ही और कोई प्रॉब्लम आ रही है। और अगर देखा जाए इसके डिस्चार्ज पाइप और सेक्शन पाइप को, तो आप देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त इसका डिस्चार्ज पाइप है और उसी तरह से ज़बरदस्त इसका सेक्शन पाइप है। तो दोनों ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दे रहे हैं, गैस वाइज, एम्पेयर वाइज बिल्कुल स्टेबल है, और यूनिट में किसी किस्म का कोई साउंड भी मौजूद नहीं है।